भैया की फरमाइश है, मैं वो गीत मैं आप सबके बीच में, क्योंकि जब आप लोग का होगा तो हम नहीं आएंगे, फिर आप लोग को पूरा महफिल मिलेगी, आप लोग एकदम खुल के एकदम काम कीजिएगा। बीच में हम लोग सिंगर्स आप लोग को डिस्टर्ब नहीं करेंगे। आइए, लेकिन एक बहुत ही प्यारा सा गीत, आपकी फरमाइश बहुत ही खास होती है, बहुत ही प्यारे प्यारे गीत, ऐसा लगता है कि वाकई में संगीत प्रेमी हैं आप, क्योंकि जहाँ पे जो सुनने का अंदाज रखते हैं वही ऐसी फरमाइश करते हैं। आइए मेरी बात आपने हम लोग को बुलाया है, जब आप ऐसा करेंगे तो और लोग भी। ऐसा गंदा कहीं पे नहीं होता। वही ना, इतना सुंदर सब कुछ चल रहा है, आप लोग बीच बीच में। हाँ हाँ